नमस्कार दोस्तों, आज हम कफ और कोल्ड के बारे में बात करेंगे। अभी हमने जो वीडियो डाले उनके बाद लोगों की प्रतिक्रिया आई कि हम कफ से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। कफ की वजह से शरीर में भारीपन, गले में खराश, बुखार, न जाने कितनी समस्याएं होती हैं। अनेक उपाय व्यक्ति अपनाता है और आज मैं आपको एक दिव्य उपाय बताने वाला हूँ जिसके माध्यम से आपके शरीर में कफ की मात्रा कम हो जाएगी। जब कफ कम हो जाएगा तो आप कोल्ड से भी मुक्त हो जाएंगे। प्रायः देखा गया है कि हम अनेक प्रकार के फार्मूलों का सेवन करते हैं, दवाइयों का सेवन करते हैं, जिससे कि कफ कई बार दब जाता है। तो कफ को निकालना श्रेष्ठ उपाय है। इसके लिए योग की क्रिया है जिसका नाम है कुंजर क्रिया। इसके माध्यम से आप कफ से बड़े आसानी से मुक्त हो जाते हैं। इस प्रक्रिया को समझना पड़ेगा हमें। हम क्या करेंगे, 3 से लेकर 4 गिलास पानी गुनगुना, जिसमें हम थोड़ा सा सेंधा नमक मिला लेंगे और सुबह सुबह उठकर 3 से लेकर 4 गिलास पानी पंजे के बल बैठकर पी लेंगे। उसके बाद दोनों उंगलियों के माध्यम से इस प्रकार से जीवान पर उसको चलाएंगे तो आपके स्टमक में जितना कफ है वो सब बाहर निकल जाएगा। ध्यान रखें, आराम से इस क्रिया को करना है, धीरे धीरे करना है। यदि आप इस क्रिया को करते हैं तो आपके स्टमक में जमा कफ और एसिड शरीर के बाहर आ जाएगा और आपके लंग्स को राहत मिलेगी। इस प्रयोग को करते समय आपको 2 बातों का विशेष ध्यान रखना है। एक तो आपके नाखून बड़े नहीं होना चाहिए। दूसरी सावधानी, यदि आप उच्च रक्तचाप के शिकार हैं या हृदय रोगी हैं तो आपको नमक का प्रयोग नहीं करना है। आइए आज से हम इस प्रयोग को करें और कफ से मुक्त होकर कफ कोल्ड से मुक्त जीवन जिए। थैंक यू। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्वस्थ और निरोगी हो सकें और हम स्वस्थ समाज का निर्माण कर सकें।